السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم علمني ما ينفعني وانفعني بما علمتني ورب زدني علما۔ محترم سامعین کرام، دوستو، ساتھیوں، بزرگوں، نوجوانوں، بچوں اور خواتین اسلام، آج کے مختصر سے درس میں جس موضوع کے تحت چند باتیں مجھے آپ سے کرنی ہیں، اگرچہ پوسٹر پر عنوان کچھ اور لکھا ہوا ہے لیکن میں نے اس کا عنوان بنایا ہے کہ رمضان کا پیغام، یا دوسرے الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ رمضان کا مقصد کیا ہے، رمضان میں ہمیں کیا چیز سیکھنی ہے جو رمضان ہمیں سکھانا چاہتا ہے۔ اگر ہم نے رمضان کا ایک مہینہ گزارنے کے بعد محسوس کیا کہ جو رمضان ہمیں سکھانا چاہتا ہے وہ باتیں ہمارے اندر پائی جاتی ہیں، وہ باتیں پیدا ہوئی ہیں، یا ان باتوں میں اضافہ ہوا ہے، ترقی ہوئی ہے، تو گویا کہ ہمارا ایک مہینے کا روزہ رکھنا، اس میں عبادتیں کرنا، وہ تمام چیزیں ہماری کامیاب ہیں۔ جو رمضان ہمیں ٹریننگ دینا چاہتا ہے، رمضان جو ہمیں ایک طرح سے تیار کرنا چاہتا ہے جنت کے حصول کے لیے، اگر ہم نے ایک مہینہ گزارنے کے بعد اپنے اندر، اپنی ذات میں، اپنی زندگی میں، اپنی لائف سٹائل میں اگر ہم نے تبدیلی کو محسوس کیا ہے کہ ہم بدلے ہیں، پہلے سے بہتر ہوئے ہیں، تو گویا کہ ہم نے رمضان کے مقصد کو پا لیا۔ گویا کہ رمضان کا جو مقصد ہے، جو قرآن و حدیث کی روشنی میں انشاءاللہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ رمضان ہمیں جو سکھانا چاہتا ہے، رمضان ہماری زندگی میں جو مثبت تبدیلیاں، پوزیٹیو تبدیلیاں لانا چاہتا ہے، وہ چیز ہم نے حاصل کر لی۔ اس میں ایک بات، پہلا نقطہ یہ ہے گفتگو کا کہ دیکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ زاریات آیت نمبر 56، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ ہم نے انسانوں کو اور جنوں کو اپنی عبادت ہی کے لیے پیدا کیا۔ تو اگر ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یا اس کے رسول کی طرف سے کسی عبادت کے کرنے کا حکم دے، مل جائے ہمیں حکم کہ ہمیں نماز پڑھنا ہے، ہمیں روزہ رکھنا ہے، ہمیں زکوٰۃ دینی ہے، ہمیں حج کرنا ہے، عمرہ کرنا ہے، ہمیں بعض گناہوں سے بچنا ہے، تو ہمیں وہاں علت نہیں تلاش کرنی، یعنی ہمیں یہ حکم کیوں دیا جا رہا، اس کی حکمت کیا ہے، اس کے پیچھے ریزننگ کیا ہو سکتی ہے، اس کے پیچھے وزڈم کیا ہو سکتا ہے، اس کے پیچھے کیا باتیں ہو سکتی ہیں، ہمیں اس کی تلاش میں نہیں پڑنا۔ ہم نبی کا کلمہ پڑھنے والے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنا رب، اپنا خالق، اپنا معبود ماننے والے ہیں، اس لیے ہم اللہ کے حکم کو مانیں گے، نبی کے حکم کو مانیں گے۔ نبی نے کہا کہ رمضان کے روزے رکھنے ہیں تو ہمیں رمضان کے روزے رکھنے ہیں، اس کا کوئی فائدہ، اس کی حکمت، اس کے پیچھے کیا چیز ہو سکتی ہے، مجھے سمجھ میں آئے تو بھی رکھوں گا، اور اتفاق سے نہ سمجھ میں آئے تو بھی میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے میں روزہ رمضان کا رکھوں گا، میں نمازیں پڑھوں گا، میں زکوٰۃ ادا کروں گا، میں عمرہ کروں گا، میں حج کروں گا۔ یہ بات کیونکہ اس کا تعلق ہمارے ایمان سے، کہ ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ کو اپنا معبود مانتے ہیں، رب مانتے ہیں، اس نے ہمیں حکم دیا ہے، اللہ کے رسول نے ہمیں حکم دیا ہے، تو ہمیں اللہ اس کے رسول کی بات ماننی ہے، چاہے ہمیں اس کی حکمتیں، اس کی علتیں، اس کے مقاصد، اس کے پیچھے کیا مقصد ہو سکتا ہے، کیا حکمتیں، کیا وزڈم، کیا ریزننگ ہو سکتی، تمام باتیں اگر ہمیں سمجھ میں آئے تو بھی ماننا ہے، نہیں سمجھ میں آئے تو بھی ماننا ہے۔ یہاں پر ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی بات، کیونکہ میں نے عقل کی بات کر دی ہے تھوڑی سی، تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی ایک بات آپ کے سامنے رکھوں گا، بہت مشہور بات ہے اور یہ عقل کی بات آئی ہے، سمجھ کی بات آئی ہے، تو میں ذکر کروں۔ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے فرمایا کہ دین جو ہے، شریعت یا دین ایسی چیز لے کر آئے ہیں، شریعت کے احکامات ایسے ہیں کہ جس میں عقل حیران رہ جاتی ہے، لیکن وہ خلاف عقل نہیں ہے۔ اس کو سمجھیے کہ شریعت کے جو بھی احکامات ہیں، شریعت کی جو بھی تعلیمات ہیں، شریعت میں جو کچھ باتیں ہیں، قرآن و حدیث میں جو بھی باتیں ہیں، ایسا تو ہو سکتا ہے کہ عقل اس کے سمجھنے میں قاصر ہو جائے، حیران ہو جائے، پریشان ہو جائے، سمجھ نہ پائے، کیونکہ انسان کی عقل چھوٹی ہے، انسان کی عقل محدود ہے، ایک لمٹ ہے اس کی، ہر انسان ہر چیز نہیں سمجھ پاتا۔ ہم جو خود ہیں انسان، ہمارے جیسا انسان ہی ہوائی جہاز بناتا ہے،
लेकिन क्या उसका जो मैकेनिज्म है हवाई जहाज का, हम में से हर इंसान को समझ में आता है? नहीं समझ में आता। ऐसी बहुत सारी चीजें हैं कि एक इंसान ही बनाता है। जो आज हमारे पास मोबाइल है, क्या उसके उसके पीछे जो जो भी सिस्टम काम करता है, क्या मोबाइल का सिस्टम हर इंसान को समझ में आता है कि कैसे बनाया जाता है, कैसे वहां से वो लहरें चलती हैं, वेव्स आते हैं, कैसे पिकअप किया जाता है लहर को और दोबारा उसको अल्फाजों में, हरूफ में तब्दील कर दिया जाता है? क्या हर इंसान को ये तमाम बातें समझ में आती हैं? नहीं आती। तो शरीयत में ऐसी बात, और कायनात तो बहुत बड़ी, कायनात के राज तो बहुत बड़े हैं। अल्लाह ताला तो कायनात का खालिक है। अल्लाह ताला एक आप मशहूर हदीस आप जानते हैं कि जब मूसा अलैहिस्सलाम खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ जा रहे थे समंदर में, तो एक चिड़िया आई, एक परिंदा आया, उसने समंदर का एक के पानी में से एक कुछ कतरा उठाया, एक कतरा उसके चोंच में जितना गया। तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरा इल्म और आपका इल्म जो है ये इस कतरे के बराबर भी नहीं है अल्लाह ताला के इल्म के मुकाबले में जो इस परिंदे ने अपनी चोंच में लिया है। तो एक तो ये बात है, पहली बात जो मैं कहना चाहता हूँ कि अगर हिकमत समझ में आए तो भी हमें अल्लाह ताला की इबादत करनी है। अगर हमारी अकलें छोटी हो जाती हैं, समझ में नहीं आता, तो भी हमें अल्लाह ताला की इबादत करनी है, क्योंकि शरीयत में कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो खिलाफ अक्ल हो। अक्ल के खिलाफ कोई चीज़ नहीं है। और मैं मिसाल नहीं दूंगा, वरना मौजू दूसरा हो जाएगा, कि बहुत सारी ऐसी मिसालें कुरान और हदीस में हैं जो पुराने ज़माने के लोगों ने उसे गलत माना कि हमारे समझ में नहीं आता, लेकिन बाद में आज की साइंस ने, आज चीज़ों ने जाहिर कर दिया कि वो तमाम बातें कुरान और हदीस की वो सही है। अब दूसरा अहम पॉइंट ये है कि रमज़ान का मकसद क्या है, रमज़ान हमें सिखाना क्या चाहता है, रमज़ान के समरात क्या है, रमज़ान का फ़ायदा क्या है, क्या चीज़ें हैं जो हमें इस मौसम में, नेकियों के इस मौसम में, रहमतों के इस मौसम में, बरकतों के इस मौसम में हासिल कर लेना है एक महीने के बाद, वो चीज़ आ जानी चाहिए। उसमें सबसे पहली चीज़ है तकवा। सबसे पहली चीज़ तकवा। तकवा क्या है? तकवा के लफ्जी माने डरना। मैं ज़्यादा उसकी तफसीलात में नहीं जाऊँगा, कम वक्त में बात ख़त्म की जाए इंशाल्लाह। कि तकवा के लुगवी माने, लिटरल माना उसका जो होगा, उसके माने डरना। और शरीयत में किसे कहते हैं? कि अल्लाह ताला से डरना और जहन्नम के अजाब से डरना और कब्र के अजाब से डरना, यह है डरना। अब इस डर को हकीकत में कैसे हम मुजस्सम करेंगे, यानी कैसे समझ में आएगा कि मैं जहन्नम से डर रहा हूं, मुझे कैसे समझ में आएगा कि मैं कब्र के अजाब से डरता हूं, मुझे कैसे समझ में आएगा कि मैं अल्लाह ताला की गजबनाकी से, उसके गजब से, उसकी नाराजगी से डरता हूं। और वही तारीफ उलमाए किराम ने तकवा की है कि इंसान जो अल्लाह उसके रसूल ने जिन चीजों के करने का हुक्म दिया है उसे करे, और जिन चीजों से अल्लाह उसके रसूल ने रोका है उससे रुक जाए, अल्लाह के डर से, अल्लाह की नाराजगी के डर से, जहन्नम के अजाब के डर से, कब्र के अजाब के डर से, इन चीजों से रुक जाए, यही तकवा है। यही क्या है? तकवा है। उसकी मिसाल सहाबे किराम से इस तरह आती है, डरने की मिसाल, कि तकवा क्या है, वो अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, उनका भी कौल है, और उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का भी कौल है कि तकवा को समझना हो मिसाल के जरिए तो ऐसे समझो कैसे, जैसे तुम किसी कांटेदार रास्ते में जा रहे हो, तो तुम क्या करोगे? कांटों से बचना है। तो उसमें जवाब ये दिया कि मैं रास्ता बदल लूँ, कई जवाब, कई बातें उसमें हैं, मैं रास्ता बदल दूंगा, मैं कपड़े को समेट लूंगा, अपने कपड़ों को समेट लूंगा ताकि कांटे मेरे कपड़ों को ना चुभें, मैं रास्ते से वापस आ जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा वहां। तो यह है तकवा कि इंसान दुनिया में जिंदगी ऐसे गुजारे, जिंदगी ऐसे गुजारे कि वो गुनाहों से दूर भागने वाला, उन तमाम चीजों से दूर हटने वाला हो, अपने आप को उन तमाम चीजों से बचाने वाला हो जो उसके लिए अल्लाह ताला के गजब का सामान पैदा करे, जो जहन्नम की तरफ ले जाए, जो गुनाह उसे कब्र के अजाब की तरफ ले जाए, उन तमाम चीज़ों से जिंदगी में एहतियात के साथ जिंदगी गुजारनी है, गुनाहों से दूर रह के जिंदगी गुजारनी है, अल्लाह ताला ने जिन चीज़ों को फर्ज किया है उनकी अदायगी के साथ जिंदगी गुजारनी है, यही है तकवा। और यही चीज़ हमें रमज़ान सिखाना चाहता है। कैसे सिखाना चाहता है? मैं आयत पढ़ता हूँ, उसके बाद मैं आपके सामने उसकी थोड़ी सी तशरीह, कोई नई तशरीह नहीं है, पुरानी बात है, लेकिन याद दहानी के लिए अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया सूरह बकरा आयत नंबर 183, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून।
کہ اے ایمان والو تم پر روزہ فرض کیا گیا ہے جیسے تم سے پہلی قوموں پر فرض کیا گیا تھا. کیوں؟ نام لعلہ یہ تعلیل کے لیے ہوتا, مقصد بتانے کے لیے. مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون, تاکہ تم ڈرنے والے بن جاؤ, تاکہ تم ڈرنے والے بن جاؤ, تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے. اور یہ رمضان کا سب سے اہم مقصد. اگر انسان نے, مسلمان نے, مرد عورت نے اس مقصد کو پا لیا تو گویا کہ اس نے رمضان کی روح کو پا لیا. یہ رمضان کی روح ہے. کھانا پینا, باتیں انشاءاللہ آئیں گی کہ کھانا پینا چھوڑنا وہ ایک ٹھیک ہے, وہ عبادت کا حصہ ہے, اور چیزوں کو چھوڑنا عبادت کا حصہ ہے, لیکن روح رمضان کی روح جو ہے تقویٰ ہے, اللہ سے ڈر. اور اس کی آسان سی مثال کیا ہے جو ہم لوگ دیتے رہتے ہیں؟ آسان سی مثال کیا ہے کہ انسان اکیلے روم میں ہوتا ہے, اپنے گھر میں اکیلا, فریج ہے, فریج میں ٹھنڈا شربت رکھا ہوا, بنایا ہوا, فالودہ ہے, روح افزا ہے, تمام قسم کے کھانے کی چیزیں, سب کچھ رکھا ہوا. دیکھیں کتنا سمپل ہے یہ, یہ مثال کتنی واضح ہے کہ اگر وہی چیز آ جائے تو رمضان کا مقصد پورا ہو جائے. کہ آپ کے گھر میں سب کچھ ہوتا ہے لیکن آپ نہیں کھاتے, اکیلے ہیں, تنہا ہے, کوئی نہیں دیکھ رہا, آپ نہیں کھاتے, آپ روزے سے ہیں, نہیں کھاتے. آپ چھوڑیے, آپ تو ڈھنگ کے آدمی ہیں. جو روڈ پہ چلتا ہوا ایک شرابی کبابی مسلمان ہوتا ہے, جو عام مسلمان بہت زیادہ گنہگار, اس سے بھی کہا جاتا ہے تم پانی پی لو بھائی. ارے کیا مجھے کافر سمجھا ہے؟ میں مسلمان ہوں, میں روزہ رکھے ہوں. یعنی ایک عام سا مسلمان بھی اس بات کو محسوس کرتا ہے کہ میں باقی برے دن نماز نہیں پڑھتا ہے, پورے سالوں میں نماز نہیں پڑھتا ہے, بعض دفعہ وہ قرآن کی تلاوت بھی نہیں کرتا, سب کچھ نہیں کرتا. لیکن جب رمضان کا روزہ رکھ لیتا ہے, جب وہ کہہ لیتا ہے کہ مجھے روزہ رکھنا ہے, آج میں روزے سے ہوں, تو آپ مجھے زبردستی کھلائیں گے نہیں کھائے گا وہ. آپ اس کے لیے پیسہ دیں گے تو شاید ایک کمزور ایمان والا مسلمان بھی آپ کی رشوت کو قبول نہیں کرے گا, بولے گا نہیں میں روزے سے نہیں کھاؤں گا. کیوں؟ اللہ کے لیے. ایک کمرے میں بیٹھا ہوا انسان ہے, اسے کس بات کا ڈر ہے؟ اکیلے میں ہے, تنہائی میں ہے, سامان مہیا سب کچھ کھا سکتا ہے, پی سکتا ہے, لیکن وہ نہیں کھاتا, نہیں پیتا جائز چیزیں, ایسی چیز جو اس کے لیے پورے سال جائز ہے کھانا پینا. اس کو بھی اللہ تعالیٰ کے حکم کی وجہ سے, نبی کے حکم کی وجہ سے, نبی کے فرمان کی وجہ سے نہیں کھاتا, نہیں پیتا. یہی تقویٰ ہے, یہی رمضان سکھانا چاہتا ہے کہ جب آپ کا ہاتھ بڑھے رشوت لینے کی طرف, تو جیسے آپ نے اکیلے تنہائی میں, اکیلے کمرے میں اللہ کو یاد کیا, اللہ کے ڈر سے آپ نے پانی نہیں پیا, اللہ کے خوف سے آپ نے کھانا نہیں کھایا, کوئی نہیں دیکھ رہا تھا, کوئی کسی قسم کا کوئی قانون نہیں تھا, کوئی کیمرہ نہیں تھا, کچھ بھی نہیں تھا, پھر بھی آپ نے روزہ نہیں توڑا. کیونکہ آپ کر سکتے تھے ایسا کہ آپ کھانا کھاتے پیٹ بھر کے, پانی پیتے پیٹ بھر کے, اور باہر جا کے کہتے میں روزے سے ہوں. کون چیک کرنے جاتا ہے؟ کون آپ کا جا کے پیٹ کا ایکس رے لے گا کہ نہیں آپ نے کھایا کہ نہیں کھایا, پیا کہ نہیں پیا؟ کوئی نہیں کرے گا. لیکن آپ نے نہیں کیا ایسا. کیوں نہیں کیا؟ یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ نے کیوں نہیں کیا. کیونکہ یہ آپ کو اللہ کا ڈر ہے, آپ کو یہ احساس کہ کوئی نہیں دیکھ رہا ہے لیکن اللہ تعالیٰ دیکھ رہا, کوئی انسان نہیں دیکھ رہا, کوئی کیمرہ نہیں, کوئی پولیس نہیں, کوئی کسی کی طرف سے کوئی نگرانی نہیں, لیکن اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے. اس وجہ سے میں کھانا نہیں کھاؤں گا, اس وجہ سے میں پانی نہیں پیوں گا. یہی بات رمضان ہمارے اندر پیدا کرنا چاہتا ہے. جب تنہائی میں ہو, آج کے زمانے کے حساب سے مثال لیں تو ہاتھ میں موبائل ہے, تنہائی میں ہے, موبائل کے ذریعے نیٹ ہے, اس میں آپ اس موبائل کے ذریعے بہت ساری گناہ کی چیزیں دیکھ سکتے ہیں, الٹی سیدھی چیٹنگ کر سکتے ہیں, الٹی سیدھی سائٹس پہ آپ جا کر جو ہے اپنے نفس کو تسکین دے سکتے ہیں. لیکن اگر آپ نے رمضان کی روح کو سمجھ لیا ہے تو آپ ایسا نہیں کریں. اگر رمضان نے آپ کو یہ سکھا دیا ایک مہینے میں کہ اگر دنیا نہیں دیکھتی, دنیا کی رسوائی کا مجھے کوئی ڈر نہیں ہے لیکن اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے, مجھے آخرت کی رسوائی کا ڈر ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں ہے, اگر یہ چیز ہم نے پورے رمضان میں, یہی ایک چیز اگر ہم نے اپنی زندگی میں رمضان کے تعلق سے سیکھ لی, تو گویا کہ ہمارا روزہ رکھنا کامیاب ہو گیا. ایک مہینہ بھوکا رہنا وہ کامیاب ہو جائے گا, ایک مہینہ پیاسا رہنا وہ کامیاب ہو جائے گا, وہ رات کی تراویحیں کامیاب ہو جائیں گی, قرآن کی تلاوت, وہ تمام عبادتیں ہی کامیاب ہیں, تمام عبادتیں کامیاب ہوں گی جب یہ روح پیدا ہو جائے, یہ بات پیدا ہو جائے کہ مجھے, میں جھوٹ نہیں بولوں گا, میرے منہ پر جھوٹ آیا, مجھے یاد آیا کہ اللہ دیکھ رہا ہے,
मुझे याद आया कि अल्लाह सुन रहा है, जैसे रमजान में सुनता था देखता था, अल्लाह ताला पूरे साल भी सुनता देखता है। मैंने किसी की चुगली करना चाही, फौरन मेरे जहन में बात आई कि अल्लाह ताला देख रहा है। मैंने किसी पर जुल्म करना चाहा, किसी का पैसा लेकर उसे मैंने डुबाना चाहा, अपने इस्तेमाल में लाना चाहा, ये नीयत रखी कि पैसा लेके वापस नहीं करूंगा, फौरन मेरे जहन में आया कि अल्लाह मुझे देख रहा, अल्लाह ताला सुनने वाला देखने वाला, और आखिरत में क़यामत के दिन मेरे तमाम आमाल का हिसाब किताब होगा, कोई चीज छुपी नहीं रहेगी। अगर जो है मुझे अल्लाह ताला तो हमारे हाथों को पैरों को गवाही देने वाला बना देगा, ये तमाम बातें अगर जहन में हैं तो हम गोया कि रमजान हमारा कामयाब। किसी भी मामले में अगर सास बहू को सता रही है तो उसे समझना चाहिए कि अल्लाह देख रहा है। जैसे रमजान में खा पी नहीं रही सास क्योंकि अल्लाह देखता है, वैसे अगर वो बहू को सताएगी तो अल्लाह ही देख रहा है। अगर बहू सताती है सास को तो अल्लाह देख रहा है। हम अगर अपनी बहनों का हिस्सा मार के बैठे हैं मीरास का तो अल्लाह देख रहा है। तो ये मुराकबा की जो कैफियत है, ये कैफियत जो जिसे एहसान भी कहा गया, जिसे मुराकबा कहा गया कि अल्लाह हमें देख रहा है, हमारी हर हरकत और सकनात को अल्लाह ताला देख रहा है। तो ये रमजान का है पैगाम, रमजान का सबक, रमजान का मकसद ये है कि ये तकवा, अल्लाह का ये डर हर मुसलमान के अंदर, चाहे बूढ़ा हो नौजवान हो या वो मर्द हो औरत हो, हर इंसान के अंदर पैदा हो जाए। गुनाह करने से पहले जैसे हम गुनाह करने जा रहे हैं, किसी हमने कदम उठाया हमें याद आया कि अल्लाह देख रहा है। जैसे रमजान में पानी का गिलास उठाने के वक्त हमें जहन में आया था कि अल्लाह देख रहा है, हम औरों को धोखा से दे सकते हैं लेकिन अल्लाह ताला को धोखा नहीं दे सकते हैं, यही बात हमारे जहन में यहां भी आनी चाहिए। एक बात ये थी, एक पैगाम ये था रमजान का। रमजान का दूसरा पैगाम ये है, मैं ज्यादा बातें नहीं करूंगा, चंद पॉइंट्स ही इंशाल्लाह। रमजान का दूसरा पैगाम ये है कि रमजान का मकसद हमारी ख्वाहिशात को कंट्रोल में करना। रमजान का मकसद क्या है कि हमारी ख्वाहिशात को कंट्रोल में करना। इंसान को खाने की ख्वाहिश है, रमजान में नहीं खा सकता, जब रोजा रखे हुए नहीं खा सकता। उसे पीने की ख्वाहिश है, पीने की तमन्ना है, प्यास लग रही है, इंसान नहीं पी सकता। और भी जायज ख्वाहिशात उसके पास हैं लेकिन वो रमजान में उसे नहीं कर सकता। यानी रमजान हमको सिखाता है कि अपनी ख्वाहिशात को कैसे कंट्रोल करना है, उसे काबू में कैसे लाना। एक हदीस मैं आपके सामने रखता हूं, बहुत मशहूर हदीस सही बुखारी की, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, या माशर शबाब, ए नौजवानों की जमात, मन सता मिनकुम अलबाअ फलयतज़व्वज, तुम में से जो शादी की ताकत रखता है, शादी के लिए पैसा उसके पास है तो वो शादी कर ले। और क्योंकि फइन्नहु अग़ध्धु लिलबसर, क्योंकि शादी करने से इंसान की निगाहें पस्त हो जाती हैं, वह अहसनुल फर्ज, इंसान के इज्जत की हिफाजत होती है। वमन लम यस्तते, और जो शादी की ताकत नहीं रखता, नहीं शादी के लिए पैसा उसके पास नहीं है, फअलैहि बिस्सौम, उसे रोजा रखना चाहिए। फइन्नहु लहू विजा, क्योंकि रोजा रखने से इंसान की शहवत पे काबू होता, इंसान की शहवत पे कंट्रोल होता। एक और हदीस, उसके बाद थोड़ी सी बात करते हैं। सही मुस्लिम की एक हदीस है, अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान का जो भी अमल है, युदाअफ, वो बढ़ाया जाता है, उसका सवाब बढ़ा कर दिया जाता है। अलहसनतु अशरु अमसालिहा इला सबअमीअति दिअफिन, एक अमल का सवाब 10 गुना से लेकर 700 गुना तक दिया जाता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, इल्लसौम, लेकिन रोजे का बदला मैं दूंगा। उसके सवाब की मकदार मुतय्यन नहीं है, कितना सवाब मिलेगा। आम आमाल का हिसाब तो ये है कि अगर आपने कोई नेकी की है तो आपको 10 गुना सवाब मिलेगा, यहां तक कि आपको 700 गुना सवाब मिलेगा। लेकिन रोजे का सवाब अल्लाह ताला ने अपने यहां छुपा कर रखा है, इल्ला सौम फइन्नहू ली, क्योंकि रोजा मेरे लिए होता है। वही बात है जिसको कोई और पकड़ नहीं पाता, रोजा है नहीं है, मैं मुंह बना के निकल जाऊंगा, बहुत परेशान हूं, बहुत प्यास लगी, उसे लोग पकड़ नहीं पाएंगे कि मैं खा के बैठा हूं। फइन्नहु ली, ये राज है, राज जो बंदे और अल्लाह ताला के दरमियान होता है। फइन्नहु ली, क्योंकि रोजा मेरे लिए है, वो आना अज़ी बिही, और रोजे का बदला मैं दूंगा। यदउ शहवतहु व ताआमहु मिन अज़ली, यहां पर हमारा महल्ले इस्तदलाल है कि वो अपनी शहवतों को, अपनी ख्वाहिशात को और अपने खाने को मेरे लिए छोड़ता है। तो रोजा जो दूसरा सबक देना चाहता है वो है ख्वाहिशात को काबू में करना।
और ये बहुत बड़ी बात, ये छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात। अगर एक इंसान अगर अपनी ख्वाहिशात को काबू में कर ले, वो दुनिया में भी कामयाब हो जाएगा और आखरत में भी कामयाब हो जाएगा। इसीलिए मशहूर जो हदीस है कि जब जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पास आए जन्नत देख कर, जहन्नम देख कर, तो जहन्नम के बारे में फरमाया कि जहन्नम तो ऐसी चीज़ है जिसमें कोई नहीं जाना चाहेगा, उसमें इतनी भयानक सजाएं हैं, उसमें पीप, खून, तमाम जो है अजदहे, तरह तरह की जो भी सजाओं की जो भी किस्में हो सकती हैं, आग है, हर तरह की चीज़ है। तो जहन्नम देख कर जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि जहन्नम में तो कोई जाना नहीं चाहेगा। तो अल्लाह ताला ने कहा आप जाओ दोबारा देखो। अल्लाह ताला ने जहन्नम को हुफ्फत बिश्शहवात, शहवतों से, ख्वाहिशात से घेर दिया। अब जिब्रील दोबारा आए अलैहिस्सलाम, कहा कि अल्लाह ताला अब तो कोई जाने से बच नहीं सकता, जहन्नम में लगता है कि हर इंसान चला जाएगा जहन्नम, ख्वाहिशात ऐसी हैं। तो ये बहुत बड़ा सबक है कि आप एक जायज चीज खाना है लेकिन अपनी ख्वाहिश को दबा रहे हैं कि नहीं खाएंगे, जो भी है सुबह फजर से लेकर मगरिब तक नहीं खाएंगे, दिल चाह रहा है, भूख लग रही है, हर तरह की चीजें, लेकिन आपने अपने ऊपर कंट्रोल किया हुआ। आपको प्यास लग रही है, आपने अपने ऊपर कंट्रोल किया हुआ। आपको और जायज ख्वाहिश है लेकिन आपने अपने ऊपर कंट्रोल किया हुआ। अगर ये कंट्रोल पूरी जिंदगी में आपके आ जाए तो आप दुनिया के सबसे ज्यादा कामयाब इंसान बन जाए। आखिरत में तो बनेंगे, बाद की बात करते हैं। आप दुनिया में इंसान, आप दुनिया में जो नाकाम होता अपनी इंसान जो जिंदगी में अपनी, अगर वो बिजनेस की जिंदगी में नाकाम है या नौकरी की जिंदगी में नाकाम है या अपनी तालीम में अगर नाकाम है, तो उसमें बहुत सारी वजूहात में से एक बड़ी वजह ये होती है कि इंसान अपनी ख्वाहिशात का गुलाम होता है। नींद आ रही, सोना है, बहुत से लोग सोते हैं ना, ये भी ख्वाहिश होती कि नहीं सो रहे हैं, सो रहे हैं, इम्तिहान की तैयारी नहीं कर रहे हैं। बहुत सारी मिसालें हो सकती कि ख्वाहिशात कैसे, गेम खेलने की ख्वाहिश है तो गेम ही खेल रहे हैं, किसी को स्पोर्ट्स की ख्वाहिश है तो उसी में लगा हुआ है, किसी को सीरियल्स की ख्वाहिश है तो उसी में लगा हुआ है, सोशल मीडिया में चैटिंग ही चलती है तो चलो उसी में लगे हुए हैं, ये सब ख्वाहिशात हैं। तो अगर आप अपनी जिंदगी को, अपने आप को ख्वाहिशात के हवाले कर देंगे तो आप दुनिया में नाकाम हो जाएंगे, और सबसे बड़ी बात यह होगी उसके बाद कि आप आखिरत में नाकाम हो जाएंगे, क्योंकि जितनी भी गुनाह हैं उसमें ख्वाहिश है। इंसान का दिल चाहता है उसमें, बहुत सारे ऐसे गुनाह, इंसान का दिल चाहता है ये कर लो, वो कर लो, गाना सुन लो, ख्वाहिश है, गाना सुन लो, कोई फिल्म देख लो, कोई और चैटिंग कर लो, ख्वातीन से, औरतों से चैटिंग करो, गर्ल्स से चैटिंग करो, कुछ भी ऐसी बातें, सब में ख्वाहिश है। लेकिन ये ख्वाहिशात आप उसके सर पीछे सरपट भागेंगे, आप इम्तिहान की तैयारी नहीं करेंगे, आप नाकाम हो जाएंगे। उसमें भी ख्वाहिशात, बहुत सारी चीज़ें आप जानते हैं, सोने की ख्वाहिश, हाँ, घूमने की, दोस्तों के साथ, फ्रेंड्स के साथ घूमने जाना है, घूमना है, पिकनिक जानी, ये करना, वो करना, हजारों किस्म की ख्वाहिश इंसान के पास, लेकिन उसका अगर दिल नहीं लगेगा इम्तिहान की तैयारी में, वो इम्तिहान में नाकाम हो जाएगा। जिंदगी में अगर ख्वाहिशात के पीछे भागा, किसी भी ख्वाहिश को, गलत ख्वाहिश को उसने अपने जिंदगी में बसा लिया, ले आया, तो वो ख्वाहिशात के पीछे पागल हो जाएगा और अपनी जिंदगी में नाकाम हो जाएगा। हर एतबार ख्वाहिश, हर गुनाह के पीछे ख्वाहिश। इसीलिए रमजान का, और उसके बाद सबसे बड़ी बात ये कि अगर आपको जन्नत में जाना है और जहन्नम से बचना है, जहन्नम में नहीं जाना है, जो हमारा मेन गोल है, मेन टारगेट है कि जहन्नम में नहीं जाना है और जन्नत में जाना है, इसके लिए सबसे बड़ी बात यह है कि इंसान अपनी ख्वाहिश को काबू में, अगर आपने ख्वाहिश को काबू में नहीं रखा तो भूल जाइए कि आपको जन्नत मिलेगी, और यकीन कर लीजिए कि आप जहन्नम में चले जाए अगर आपने ख्वाहिश को काबू में नहीं रखा। तो रमजान का जो दूसरा अहम पैगाम है, जो हमें सिखाना चाहता है रमजान, जिसका आदि हमें रमजान बनाना चाहता है, कि इंसान ख्वाहिशात के पीछे नहीं भागेगा। तो अल्लाह ताला ने हमें ट्रेनिंग का मौका दिया कि एक महीना सुबह से शाम तक अपनी जायज ख्वाहिश को काबू में रख के नाजायज ख्वाहिश को काबू में रखने की ट्रेनिंग लो। खाना नहीं खाना है यह मकसद नहीं, भूखा रखना यह अल्लाह की इबादत असल मकसद है, असल मकसद अल्लाह की इबादत, लेकिन साथ साथ में जो मकासिद, जो हिकमतें जो उसमें हैं, कि अल्लाह ताला मुसलमान को अपनी ख्वाहिश का हाकिम बनाना चाहता है, कि मुसलमान मर्द हो या औरत अपने ख्वाहिशात को अपना गुलाम बनाता है, वो ख्वाहिशात का गुलाम नहीं बनता, ख्वाहिशात को वो चलाता है कि मेरा मन करेगा वो करूंगा, और मेरा मन कैसे करेगा, जो मेरे नबी का मन होगा, जो अल्लाह ताला का हुक्म होगा, मेरा मन ऐसे चलेगा, मेरी ख्वाहिश ऐसे चलेगी।
मेरी ख्वाहिशात मेरी शरीयत की पाबंद। अगर हमने रमजान से ये सबक ले लिया कि जहां अल्लाह का हुक्म आ जाए, जहां नबी का फरमान आ जाए, हमारी ख्वाहिशात हर किस्म की ख्वाहिशात नबी के फरमान की पाबंद हो जाए, अल्लाह ताला के अहकाम की पाबंद हो जाए, शरीयत की पाबंद हो जाए, तो गोया कि हमने रमजान से सबक लिया। रमजान ने हमें एक महीने में कुछ सिखाया है, और ये मैं छोटी बात नहीं कर रहा हूं, अपनी जिंदगी को देखिए, हर इंसान अपनी जिंदगी को देखिए, हम जो नाकाम हैं अपनी जिंदगी में, दुनियावी जिंदगी में भी, उसकी बहुत बड़ी वजह यही है। इंसान ख्वाहिशात से छुटकारा नहीं हासिल कर पाता, आसान नहीं है। सोने सो रहे तो सो ही रहे, एक मिसाल दे रहा हूं, बार बार दोहरा रहा हूं, क्योंकि है हमारी जिंदगी में, टाइम पे ड्यूटी में नहीं पहुंच रहे हैं, ख्वाहिश है, इम्तिहान की तैयारी नहीं, स्कूल टाइम पे नहीं जा रहे, कॉलेज अटेंड नहीं कर रहे, या जो भी चीजें हैं कि हमारी आराम की ख्वाहिश, दोस्तों से बात करने की ख्वाहिश, हजारों ख्वाहिशें जो हमें कामयाबी से, दुनिया की कामयाबी से रोक लेती हैं और आखिरत की कामयाबी से हमें रोक लेती हैं। तो दूसरा पैगाम ये था। तीसरा पैगाम जो मिलता जुलता है कि रोजा हमें सब्र सिखाता है, जो मिलती जुलती चीज है लेकिन थोड़ा सा अलग, कि रोजा हमें सब्र सिखाता है, कि हमें सब्र करना, हर चीज इंसान को नहीं मिल सकती, रोजा हमें सिखाता है। आपके पास इस पूरे पीरियड में नहीं, सुबह से शाम तक आपको खाना नहीं मिल सकता, आपको सब्र करके रुकना है। इस पूरे पीरियड में एक महीना सुबह से शाम तक आपको पीने के लिए पानी नहीं मिलेगा, है पानी लेकिन मिल ले नहीं सकते आप, आपको सब्र करना है। तो रोजा हमें सब्र सिखाता है, और रोजे में उलमाए किराम ने कहा कि रोजे में सब्र की तीनों किस्में हैं। सब्र की तीन किस्में क्या हैं? सब्र की पहली किस्म यह होती है कि इंसान हराम चीजों से बचने में, हराम चीजों से अपने आप, क्योंकि सब्र के माने हब्स, सब्र के माने क्या है, लुगवी माने, लिटरल माना क्या है, माना क्या उसका मीनिंग, हब्स यानी रोकना अपने आप, हब्स माने कैद कर लेना, रोक लेना। तो सब्र की तीनों किस्में, सब्र की एक किस्म यह है कि इंसान अपने आप को हराम काम से रोक लेता है। रोजे में यह माना भी है कि रोजे में इंसान गलत काम भी नहीं कर सकता, जैसे हदीसों में आया है कि जो इंसान रोजा रखे तो नबी ने फरमाया कि झूठ ना बोले या कोई गलत काम ना करे, यह भी सब्र का हिस्सा है। इंसान झूठ नहीं बोले, कोई आपको गाली दे आपको रमजान के महीने में तो भी उसको गाली नहीं देना है, पूरे साल गाली नहीं देना, लेकिन खास तौर से रमजान के महीने में रोजे की हालत में अगर कोई आपको गाली भी दे तो आपको गाली नहीं देना, कोई झगड़ा करे तो आपको कहना कि मैं रोजे से मैं झगड़ा नहीं करूंगा। तो इंसान को एक सब्र का तरीका तो ये हमें रोजे ने सिखाया कि हमें गुनाहों से सब्र करना है, हमें गुनाह नहीं करना है, पूरे साल नहीं करना है, लेकिन ये ट्रेनिंग वाला महीना है। इसमें खास तौर से जैसे होता ना, इसको समझिए थोड़ा सा, एक मिसाल समझने के लिए, जैसे एक इंसान फौज में जाता है ट्रेनिंग के लिए, तो क्या जो ट्रेनिंग का जो पीरियड उसका होता है, इतनी मेहनत क्या पूरे साल करता है? वो नहीं करता है ना। जो फौज में जाता है और ट्रेनिंग करता है तो जो कड़ी मशक्कत उसको ड्रिल्स करनी पड़ते हैं वो पूरे साल नहीं करने पड़ते हैं, हमें छुट्टी पे नहीं करना पड़ता। तो ऐसे ही ठीक है, पूरे साल हमें उस तरह रहना है फिट, लेकिन उसके लिए ये रमजान जो ड्रिल का महीना है कि हमें जो है हराम चीजों से बचने की आदत डालना, कि गाली हमें कभी नहीं देना है, लेकिन रमजान में हमको अपने आप को इस बात का आदी बनाना कि भूल के भी जबान से गाली नहीं निकलेगी, भूल के भी झगड़ा नहीं करेंगे, फौरन याद आएगा इन्नी साइमुन, मैं रोजे से हूं, मैं झगड़ा नहीं कर सकता, मैं गाली नहीं दे सकता, मैं किसी गलत काम में तुम्हारे साथ नहीं जा सकता। तो ये जो है एक तो सब्र का पहली किस्म सब्र की है जो रोजा सिखाता है। दूसरी किस्म क्या है कि इबादत पे सब्र करना, यानी अपने आप को किसी अच्छे काम पर रोके रखना। तो रोजा भी उसमें यह बात भी है कि रोजा हमें सिखाता है कि भूख लग रही, प्यास लग रही, तकलीफ है, जी मतलाता, तमाम चीजें, लेकिन अपने आप को रोजे पे रोके रखना, रोजा तोड़ना नहीं है, बर्दाश्त करना है, भूख को बर्दाश्त करना, प्यास को बर्दाश्त करना, लेकिन इबादत को जाय नहीं करना है। तो हमें यह भी सिखाता है कि हमें जैसे रमजान में कि हमें इबादत पर जमना है, और बिला शुबा इबादत में मशक्कत होती है, नमाज पढ़ना आसान नहीं है, सुबह उठना फज्र में आसान नहीं है हर इंसान के लिए मशक्कत, लेकिन हमें रोजा ये सिखाता है कि अगर हमें आला मकासिद चाहिए, प्रॉफिट चाहिए दुनिया में आखरत में अगर चाहिए, तो आपको अच्छे कामों पर अपने आप को रोक के रखना पड़ेगा। ज़कात देना, अपने जेब से पैसा निकालना इंसान को अच्छा नहीं लगता, लेकिन ये ज़कात हमें सिखाती है कि अगर आपको अपने माल को पाक करना है, अपने नफ्स को जो है
कंजूसी से पाक करना है तो आपको ज़कात देनी होगी। तो गोया के रमज़ान हमें ये सिखाता है कि हमें इबादत पर भी अपने आप को रोक के रखना है। सब्र की जो तीसरी किस्म हमें रमज़ान सिखाता है कि हमें मुसीबत पे सब्र करना है और भूखा और प्यासा रहना। उसका अभी मैंने तशरीह इस तरह की है कि इंसान जो है रमज़ान में भूखा और प्यासा रहता है, तो इंसान का भूखा रहना, इंसान का प्यासा रहना, ये भी एक तरह की मुसीबत, एक तरह की तकलीफ है। तो हमें जब ये एक छोटी सी ट्रेनिंग है हमारी कि अगर आइंदा जिंदगी में ऐसे हालात आ जाएं कि आपको भूखा रहना पड़े, तो आप उसकी आदत डाल दीजिए अभी से। कभी ऐसे हालात, ऐसा मौका आ जाए कि आपको प्यासा रहना पड़े, तो आप इतने जो है पुलपुले ना रहें, इतने जो है कमजोर ना रहें, इतने कम हिम्मत नहीं रहें कि आप चंद घंटों की प्यास बर्दाश्त ना कर सकें, आप गुस्से में आ जाएं, आप सामने वाले को परेशान करें, उसको नुकसान होता है। बाद लोगों का भूख लगी तो परेशान कर देते हैं, अब खुद भी परेशान होते हैं, दूसरों को भी परेशान करते हैं। तो रोज़ा हमें सिखाता है कि हमें मजबूत हिम्मत वाला जिस्म का, हम जिस्म का सिस्टम भी मजबूत करता है रोज़ा, कि हमें मजबूत रहना है, उतने देर तक हमें उस प्यास की मुसीबत को बर्दाश्त करना है, हमें भूख की मुसीबत को हमें बर्दाश्त करना है। एक हदीस में आपके सामने रखता हूं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अस्सियाम वल कुरान यशफअन लिल अब्द यौम अल क़ियामा। इसी मौजू से मुताल्लिक नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजा और कुरान क़यामत के दिन बंदे की सिफारिश करें। यकूलु सियाम, रोजा कहेगा, अल्लाह ताला उसको कहने के लिए कुव्वत गोयाई देगा, बोलने की ताकत देगा, अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। तो रोजा कहेगा, ऐ रब्बी, ऐ मेरे परवरदिगार, मनअतुहु तआमा वश्शहवाति बिन्नहार, कि मैंने इस मुसलमान को, इस मोमिन बंदे को तेरे दिन में खाने से और ख्वाहिशात से रोके रखा, इसने सब्र किया, फशफ़अनी फीही, तो मुझे उसका सिफारशी बना दे, मेरी सिफारिश को उसके हक में कबूल कर ले। वयकूल कुरान, और कुरान कहेगा, मनअतुहु नौमा बिल्लैल, रात में उठ के ये पूरी पूरी रात या रात का बड़ा हिस्सा या कुछ हिस्सा जो है वो रात में कुरान पढ़ता था, तहज्जुद पढ़ता था, उसमें कुरान की तिलावत करता था। फशफ़अनी फीही, तो उसके बारे में मेरी सिफारिश को कबूल फरमा। फयुशफ़अनी, नबी कहते हैं कि उन दोनों की सिफारिश अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा। तो कहने का मतलब यह है कि बाकायदा इसमें इस बात की दलील दी गई है, इस बात को जाहिर किया अल्लाह के रसूल ने कि ये एक तरह का सब्र है जो खाने से रोके रखता था, वो सब्र करता था शहवात पे, वो सब्र करता था। तो ये हमको रोज़ा, तीसरी बात जो थी कि रोज़ा हमको सब्र सिखाता है, उसी में एक चीज़ और मिला लीजिए जो मैं कहना चाहता हूँ कि रोज़ा सब्र के साथ ही, कि रोज़ा हमें जो आराम की ज़िंदगी है ना, कभी कभी इंसान, सबके साथ ऐसा नहीं है लेकिन बहुत सारे इंसान ऐसे हैं जिनको अल्लाह ताला ने बचपन से आराम दिया, आसाइश की ज़िंदगी है, अच्छे फ्लैट में रहे, अच्छी जगह स्कूलिंग की, अच्छा खाए, अच्छा पिए, अच्छा पहने, ब्रांडेड पहने, कभी उनको ये महसूस नहीं हुआ कि ज़िंदगी के में हालात पलट सकते हैं। कभी ऐसा हो सकता है कि हालात पलट जाएं, खाने के लिए ना मिले, पीने के लिए ना मिले, अच्छा कपड़ा ना मिले, कुछ भी, कभी भी ऐसा जहन में नहीं आता। रोज़ा हमको, हमारे बच्चों को, हमारी ख़वातीन को, सबको, हम सबको इस बात की ट्रेनिंग देता है कि हालात पलट सकते हैं, भूखे रहना पड़ सकता है, कभी कभी प्यासा रहना पड़ सकता है, उसके लिए क्या आप तैयार हैं कि नहीं तैयार, यानी जिंदगी के सर्दो गर्म के लिए, जिंदगी के कठिन हालात के लिए, परेशान कुन हालात के लिए रोजा आपको तैयार करता है कि आप, जैसे मैंने कहा कि एकदम बर्गर फैमिली ना बने, यानी एकदम आयश वाली, बस तैयार जो है बन के होटल से आ रहा, खाया जा रहा है, आराम से सो रहे हैं और रात तक जाग रहे हैं, 2 बजे 3 बजे और सुबह जो है 12 बजे 11 बजे उठ रहे हैं, तो ऐसी नहीं, ये जिंदगी आपको बर्बाद कर देगी, ये आदतें आपको, लाइफ स्टाइल आपको बर्बाद कर देगी। रोजा आपको सिखाता है कि जिंदगी के सर्द और गर्म के लिए हमें तैयार रहना है। आगे बढ़ते हैं ताकि बात खत्म हो और वक्त कम वक्त में। चौथा जो पॉइंट है, चौथी बात जो हमें रोजा सिखाता है कि इस्लामी उखुवत, इस्लामी भाईचारगी और मुआसात, यानी फकीरों के साथ, गरीबों के साथ उनकी, उनके दर्द को महसूस करना, फकीरों के दर्द को महसूस करना, गरीबों के दर्द को महसूस करना, गरीबों की भूख को महसूस करना, उनकी प्यास को महसूस करना, उनके, उनकी तकलीफों को, उनकी दुख को महसूस करना रोज़ा हमें ये सिखाता है। एक हदीस है, हदीस आपके सामने रखूंगा, सही मुस्लिम की हदीस है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मसलुल मुमिनीना
فی توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد اذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والهمة. وہ بہترین حدیث ہے, اچھی حدیث, غور فرمائیے کہ نبی نے فرمایا کہ مسلمانوں کی مثال ان کے آپس کی محبت میں, آپس میں شفقت کرنے میں, آپس میں ایک دوسرے پر رحم کرنے میں, مثل الجسد الواحد, ایک جسم کی طرح, تمام مسلمان ایک جسم کی طرح ہیں. اذا اشتکا منہ عضو, جب ایک جسم کے آرگن میں درد ہوتا ہے, ایک عضو میں, ایک حصے میں درد ہوتا ہے, پورا جسم رات بھر جاگتا ہے اور پورا جسم جو ہے بخار کو اور درد کو محسوس کرتا ہے. تو کیا ہم ایسے ہیں؟ ہمیں رمضان یہ سکھانا چاہتا ہے. ہو سکتا ہے کہ ہم میں سے اکثریت ایسی ہو, شاید میں سمجھتا ہوں کہ ہماری اکثریت ایسی ہے جس کو کبھی بھوک برداشت نہیں کرنا پڑی. کبھی آپ ایسا, آپ میں سے کوئی ایسا ہے جو کبھی پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے کھانا, میں ایسی پوچھ رہا ہوں, بتانا ضروری نہیں ہے, لیکن یہ کہ ایک بات ذہن میں آتی کہ ہم میں سے شاید ہی کوئی ایسا ملے کہ پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے, کھانا نہ ہونے کی وجہ سے اس نے پورا دن کھانا نہ کھایا. کم سے کم بمبئی میں جو حالات ہیں اس کے اعتبار سے بہت مشکل ہے, ناممکن تو نہیں کہوں گا, لیکن مشکل ہے کہ کوئی ایسا آدمی ملے جو کبھی ایک پورا دن پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے, کھانا پینا, پینے کی چیز نہ ہونے کی وجہ سے اس کو پیاسا یا بھوکا رہنا پڑا. تو ہم اس درد کو محسوس نہیں کر پائیں گے. بھوک کا درد کیا ہوتا ہے, پیاس کا درد, پیاس کی تکلیف کیا ہوتی ہے, بے گھر ہونے کی تکلیف کیا ہوتی ہے, غربت کا درد کیا ہوتا ہے, غریب ہونے کا درد کیا ہوتا ہے, ہرما نصیب ہونے کا درد کیا ہوتا ہے, جب آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہو تو آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے. یہ تمام باتیں اگر ہم عام حالات میں شاید سمجھ نہ پائیں تو وہ اتنے دیر میں, صبح سے شام تک کی پیاس میں, صبح سے شام تک کی بھوک میں, روزہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ غریب ایسے بھوکا رہتا ہے. بھوک اسے کہتے ہیں, بھوک کا تعارف یہ ہے, بھوک کا انٹروڈکشن یہ ہے جو تم محسوس کر رہے ہو. پیاس اسے کہتے ہیں جسے تم محسوس کر رہے ہو. غربت وہ ہے, فقیری وہ ہے جو آج تم روزہ رکھ کے محسوس کر رہے ہو. اگر یہ آج احساس تمہارے اندر بیدار ہے تو اس حدیث کو سنو جو نبی نے حدیث فرمائی. نبی نے ایک صحیح حدیث میں فرمایا کہ لیس المؤمن الذی بالذی یشبع وجاره جائع الی جنبه. نبی نے کہا کہ وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا کہ جس کا پیٹ بھرا ہوا ہو اور اس کے بغل کا پڑوسی بھوکا ہو. وہ صاحب ایمان ہی نہیں ہے, وہ ایمان والا نہیں ہے کہ جس کا شیر شکم ہو, جس کا پیٹ بھرا ہوا ہو, جو ہر طرح کی نعمتیں اس کے افطار کے دسترخوان پر, ہر طرح کی نعمتیں, فروٹس موجود ہوں, اس کی مٹھائیاں موجود ہوں, اسی کے ساتھ ساتھ جو ہمارے نمکین آئٹم میں سب کچھ موجود ہو, اور اس کے پڑوس میں لوگ بھوکے ہوں, یہ ہمارے لیے, یہ آپ کے لیے, میرے لیے, ہم کیا کرتے ہیں؟ کیا ہم نے اپنے محلے کے غریبوں کے درد کو محسوس کیا ہے؟ کہ آپ کے محلے میں آپ کے پاس پیسہ رہتے ہوئے, آپ کے پاس نعمتیں رہتے ہوئے محلے میں کوئی بھوکا تھا, پیاسا رہا, کوئی پریشان حال بیمار رہا؟ یہ رمضان آپ کو سکھانا چاہتا ہے. صرف یہ رمضان صرف شکلیات کا نام نہیں ہے, صرف چند عبادتوں کا ہے, عبادت بلا شبہ بہت بڑی عبادت ہے, لیکن یہ مقاصد بھی پیچھے ہیں, یہ چیز بھی ہے, یہ جذبہ بھی بیدار کرنا چاہتا ہے کہ کیا آپ نے جو پیاس محسوس کی, جو آپ نے بھوک محسوس کی, جو غریب آدمی اکثر محسوس کرتا ہے, جو راستوں میں آپ دیکھتے ہوں گے کہ لوگ راستوں کے کنارے سوئے ہوئے ہیں گندے کپڑوں میں, کہ آپ نے ان کو کبھی کھانا کھلایا؟ آپ محسوس کیجیے, وہ بھی انسان ہے, ہو سکتا مسلمان بھی ہے, مسلمان نہ ہو انسان تو ہے, کیا آپ نے ان کی اس غربت کو محسوس کیا؟ کبھی دل چاہا کہ نہیں میں اٹھوں جاؤں کہیں سے کھانا لے کے آؤں, اپنے گھر سے, ہوٹل سے, کہیں سے میں ان کو کھلا دوں؟ اگر اس درد کو محسوس نہیں کر رہے ہیں تو رمضان کے ایک پیغام کو آپ مس کر رہے ہیں, رمضان کے ایک مقصد کو آپ مس کر رہے ہیں. اگر یہ درد محسوس نہیں ہوتا, بھوکوں کا, پیاسوں کا, غریبوں کا, ہرما نصیبوں کا یہ درد آپ کو محسوس نہیں ہوتا تو آپ رمضان کے ایک مقصد کو مس کر رہے ہیں. تو ہمیں یہ مقصد بھی, یہ فائدہ بھی رمضان سے لینا ہے کہ ہمیں غریبوں کا خیال رکھنا. ایک پانچویں چیز یہ ہے جو ہمیں رمضان سکھانا چاہتا ہے کہ رمضان ہمیں اچھے اخلاق والا بنانا چاہیے, کہ ہمارے اخلاق بہترین ہو جائیں, ہمارے اخلاق ویسے ہو جائیں یا ویسا بننے کی ہم کوشش کریں جو نبی کے اخلاق تھے, جو صحابہ کرام کے اخلاق تھے, جو اخلاق قرآن ہمیں سکھانا چاہتا ہے, جس طرح کا انسان کامل قرآن و حدیث ہمیں بنانا چاہتے ہیں. ہم کوشش تو کر سکتے ہیں, کم سے کم بن نہیں سکتے, اگر کوشش تو کر سکتے ہیں, کوشش سے آپ کو کس نے روکا ہے؟
ये रमजान का महीना आप और रमजान के रोजे आपको ये सिखाना चाहते हैं। एक दो हदीसें मैं आपके सामने रखता हूं, मशहूर हदीसें, मैंने इशारा भी इससे पहले किया, सही बुखारी की हदीस है कि नबी ने फरमाया इज़ा काना यौम सौम अहदिकुम, जब तुम में से किसी के रोजे का दिन हो, उससे पहले भी हदीस उसको छोड़ते हैं, फरमाया कि जब तुम में से किसी के रोजे का दिन हो फला यरफुस, तो गंदी बातें ना कर, कोई भी गंदी बात ना कर, वला यसखब, गंदी बात छोड़िए वो तो बड़ी बात है, वला यसखब चीखे चिल्लाए ना, चीखना चिल्लाना भी रोजे में नहीं है। फैन साब बहु अहदुन, अगर तुमसे कोई गाली गलोच करे, औ कातलहु, या तुमसे झगड़ा करे, फल यकुल, तो इंसान ये कहे इन्नी इमरुन साइमुन, कि मैं रोजेदार आदमी, मैं गाली नहीं दूंगा, मैं झगड़ा नहीं करूंगा। तो रमजान हमें ये सिखाना चाहता है कि हमारे अखलाक, सिर्फ रमजान ये ट्रेनिंग, जैसा मैंने इशारा कर दिया फौजी ट्रेनिंग के जरिए, मकसद ये नहीं कि सिर्फ रमजान में बचना है, लेकिन रमजान में ट्रेनिंग इस बात की दी जा रही है कि रमजान में चूंकि वो कैफियत बनती है, वो हालात ऐसे, एहसास पैदा होता है, माशरा वैसा बनता है कि इंसान महसूस करता है कि मैं रोजे से हूं, तो अगर वहां वो जबान पर काबू कर लेगा, अपने गुनाहों पर काबू कर लेगा, अपनी गलतियों को अपने काबू में कर लेगा, अपने आप को ट्रेन कर ले जाएगा, नेकियों का खुगर बना लेगा और बदी से नफरत करने वाला बन जाएगा, तो इंशाल्लाह वो जो डोज है वो 11 महीने काम आएगा। वो जो ट्रेनिंग है इंशाल्लाह बाकी जो है 11 महीने, वो ट्रेनिंग इंशाल्लाह उसके असरात हमारे काम आएंगे, उसके असरात हमारी जिंदगी पर दिखाई देंगे। नबी ने फरमाया कि इंसान गाली भी नहीं, सामने वाला गाली दे तो भी नहीं देना, झगड़ा करे तो भी नहीं करना है। इसी तरह एक दूसरी सही हदीस है, वाज़ेह हदीस, मशहूर हदीस, नबी ने फरमाया मन लम यदा कौल ज़ूरि वल अमल बिही फलैस लिल्लाहि हाजतु फी अन यदा तआमहु व शराबहु। नबी ने फरमाया कि जो आदमी झूठी बात बोलना, गलत बात, ज़ूर के माने सब शामिल है, गलत बात बोलना नहीं छोड़ता और गलत बातों पर अमल करना नहीं छोड़ता, तो अल्लाह ताला को उसकी इस बात की जरूरत नहीं है कि वो रमजान के रोजों के नाम पर अपना खाना पीना छोड़े। कितनी बड़ी बात है कि अगर कोई आदमी गलत बातें, झूठ, गीबत, चुगली, धोखा देना, फरेब हर एतबार से अगर वो नहीं छोड़ता और गुनाहों को नहीं छोड़ता, अपने गुनाहों की जिंदगी से तौबा नहीं करता और अगर वो फराइज की पाबंदी नहीं करता, तमाम चीजें अगर नहीं करता, तो वो भूखा प्यासा है, उसका कोई फायदा नहीं, तो अल्लाह ताला को उसके भूखे रहने की कोई जरूरत नहीं है, उसके प्यासे रहने की अल्लाह ताला को कोई जरूरत नहीं है, उसके रमजान के रोजों का कोई फायदा नहीं अगर वो गुनाहों को नहीं छोड़ता, अगर जबान से किए जाने वाले गुनाहों को, जबान से की जाने वाली बदजबानियों को वो नहीं छोड़ता, अपने आजा से की जाने वाले गुनाहों को नहीं छोड़ता, तो अल्लाह ताला को इस बात की कोई जरूरत नहीं। वाजिया नाज़िम अल्लाह किसने फरमाया कोई जरूरत नहीं कि वो अपना खाना छोड़े, अपना पानी छोड़े। हमें होशियार बनना, समझना है कि मकसद क्या है। मकसद यह है कि इंसान जैसे खाने पीने से रोजा रखता है, वैसे पूरे जिंदगी गुनाहों से रोजा रखे। जैसे इंसान एक महीने खाने पीने का रोजा रखता है, इसी तरह इंसान मकसद उसका यह है कि इंसान पूरे जिंदगी गुनाहों का रोजा रख ले और इंशाअल्लाह जन्नत में जाके इफ्तार करे, जन्नत में जाके अल्लाह ताला की नेमतों से इफ्तार करे, अल्लाह ताला के जो जजा है, अल्लाह ताला ने जो मोहल्लात कसूर तमाम पूरी जन्नत तैयार की है, वहां जाके इफ्तार करे। तो ये मकसद रमजान का एक है कि इंसान के अंदर बुलंद अखलाक पैदा हो, अच्छी बातें पैदा हों, गुनाहों से बचने का जज्बा पैदा हो। इसी तरह रमजान हमें यह भी सिखाता है कि लंबी मुद्दत तक इबादत में रहा जाए। जैसे नमाज पढ़ते हैं, मैं बात को मुख्तसर करता हूं इंशाल्लाह, जैसे नमाज पढ़ते हैं तो नमाज हमारी 20 मिनट तक होती है, हम मस्जिद से बाहर निकलते हैं तो उसके असरात हमारी जिंदगी पर, हमारे जिस्म पर कम हो जाते हैं। आपने 20 मिनट तक नमाज पढ़ी लगभग सब मिलाकर कोई नमाज, जब आप मस्जिद से बाहर निकलते हैं तो उसके असरात धीरे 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 कम हो जाते हैं। ठीक है, उसकी तजदीद के लिए, उसको बढ़ाने के लिए फिर जोहर की नमाज आ जाती है, फिर असर की नमाज आ जाती है, फिर मगरिब की, फिर इशा की। लेकिन रमजान की खसूसियत यह भी है कि वो एक लंबे पीरियड तक, लंबी मुद्दत तक, सुबह से शाम आपको एक इबादत में रखता है, जिससे इबादत में रहने का, मुस्तकिल इबादत में रहने का जज्बा पैदा हो, आपका वो जहन बनता है, आपकी वो तबीयत बनती है कि लंबी मुद्दत तक, एक अरसे तक, यानी वो सुबह से शाम जितने घंटे होते उस उतनी मुद्दत तक इंसान एक इबादत में रहता है। इसीलिए आप अपने माशरे में उस बात को देखेंगे भी कि नमाज पढ़ने के बाद तो हो सकता है कि आदमी गाली दे दे, लेकिन रोजा रखता है तो गाली जल्दी नहीं देता, जो तकरीबन लोग
क्योंकि वो महसूस करता है कि वो इबादत में है। नमाज पढ़ने के बाद उसे ऐसा लगता है कि इबादत तो खत्म हो गई, अब बाहर निकल गया, आजाद हो गया, लेकिन रमजान में वो बात नहीं महसूस होती। रमजान में लगता कि वो अभी इबादत में है, तो इबादत में वो गुनाहों से बचने की पाबंदी बाज हद तक करता है, किसी हद तक वो करता है। तो ये भी जो है रमजान का फायदा है। और इसी तरह एक अहम फायदा रमजान का ये है कि पूरा मुआशरा रमजानी हो जाता है, हमारा पूरा समाज मोहल्ला, हर आदमी रोजा रखता है, हर आदमी नेकियां कर रहा है, इफ्तार हो रहे हैं, सहरी हो रही है, कुरान की तिलावत हो रही है, तरावी हो रही है, पूरा माहौल एक ऐसा बन जाता है, ये एक रूहानी फजा बन जाती है। और इस रूहानी, जैसा कि इससे पहले भी इशारा हुआ कि रूहानी फजा इसलिए बनती है कि अल्लाह ताला ने जन्नत के दरवाजे खोल दिए हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए हैं, शैतानों को और जिनों को जकड़ दिया गया है, मर्दूद शैतानों को, सरकश शैतानों को जकड़ दिया गया है, तो अब रूहानी फजा पैदा हो जाती है। तो हमें इस रूहानी फजा से फायदा उठाना चाहिए, जितना ज्यादा हो सके रमजान में भी इबादतें करें और कोशिश करें कि उस रूहानी फजा का असर बाद की जिंदगी में भी रहे। एक छोटी सी बात, ये भी बात खत्म करता हूं, एक छोटी सी बात ये भी है कि उस वक्त रमजान के मौसम में बुराइयों से रोकने का भी जज्बा पैदा हो। आप अगर दाढ़ी रखे हुए हैं, मिसाल के तौर पर मिसाल दे रहा हूं, और दाढ़ी टोपी सब कुछ है, रमजान का महीना है, आप पानी पी के दिखाइए मुसलमानों के मोहल्ले में, लोगों के सामने, सब बोलेंगे, सबके हाथ, सबकी उंगली उठ जाएगी, है कि नहीं? आप इसको महसूस कीजिए कि आप मुसलमान के मोहल्ले में हैं और मगरिब से पहले का वक्त है, या ऐसा वक्त चहल पहल बहुत ज्यादा है, आप गिलास का एक गिलास में पानी लेके खड़े हो जाएं और आप बिना, एक तो मैंने मिसाल दी ताकि उसको मुबालगे के लिए कि दाढ़ी वाले हों, टोपी वाले, मतलब आम आदमी भी, आम मुसलमान भी जो लगता है, लेकिन अगर टोपी दाढ़ी वाले खड़े हो जाएं और रमजान के महीने में पानी पीना चाहें, 10 लोग आपको 50 लोग डांटेंगे, क्या कर रहे मौली साहब, होगे पानी पी रहे, फिर मुसलमान रोजा नहीं रखे, ये वो दुनिया की बातें आपसे करेंगे। आप रमजान, अच्छा आप नमाज नहीं पढ़ते हैं, कोई नहीं पूछता आपसे, पूछता जल्दी कोई, क्योंकि दिखता भी नहीं है, पूछता भी नहीं कोई, लेकिन अगर आप पानी पीना शुरू करेंगे तो सब लोग बोलेंगे। तो मैं ये कह रहा था, उसमें नुकता ये है कि रमजान का महीना बुराइयों से रोकने की भी आदत डालता है, कि मुआशरा महसूस करता है कि ये बुराई है, इसको रोकना चाहिए। तो यही जज्बा और इबादत में पैदा करने की कोशिश करना चाहिए कि अगर आप किसी को रोजा नहीं तोड़ने दे रहे हैं तो नमाज भी मत छोड़ दे दीजिए, तो जकात भी मत छोड़ने दीजिए, तो हज उमरा से भी उसको कहिए कि अगर हज उमरे के लायक हो गए, जाओ हज करके आओ, उमरा करके आओ। अगर कोई सिगरेट पी, आपने उसको पानी तो छीन लिया, सिगरेट पीते हुए नजर आते हैं, आप क्यों नहीं रोकते? लोग तंबाकू खाते, क्यों नहीं रोकते? हमारे मोहल्लों में ड्रग्स ली जाती, आप क्यों नहीं रोकते? अब बहुत से ऐसे मुनकरात किए जाते हैं, बहुत सारे ऐसे गुनाह हमारी निगाहों के सामने किए जाते हैं, हम क्यों नहीं रोकते? तो रमजान हमको ये ट्रेनिंग देता है कि जैसे आपने उस हलाल चीज, जो पानी मगरिब के बाद हलाल हो जाएगा, उस पानी से आप एक इंसान को रोक रहे हैं, तो और गुनाहों से भी समाज में लोगों को रोकिए। ये मिजाज, ये मूड, ये तबीयत पैदा कीजिए, ये जुरत पैदा कीजिए। एक आखिरी बात कह के, आखिरी हदीस कह के बात को खत्म करते हैं। अल्लाह के रसूल की हदीस है कि नबी ने फरमाया, रुब्बा साइमिन लैस लहु मिन सियामिही इल्लल जू, कि बहुत सारे रोजेदार ऐसे हैं कि उनके रोजे से सिर्फ उनको प्यास मिलेगी, भूख मिलेगी, उनके रोजे से उनको सिर्फ भूख मिलेगी, और बहुत से ऐसे तरावी पढ़ने वाले हैं कि उनको तहज्जुद से, तरावी से सिर्फ रात का जागना मिलेगा, क्योंकि उन्हें रूटीन अदा की है। वो जो मकासिद हैं, वो मकासिद उनके जहन में नहीं रहे। ऐसा नहीं नबी ने कहा कि रोजा नहीं रखा, रोजा रखा इसने, आखिरी जो हदीस मैंने आपके सामने रखी, इसमें इसने रोजा, इस मुसलमान ने रोजा रखा है, ये तरावी भी पढ़ता है, लेकिन नबी क्या कह रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि इसने रोजा नहीं रखा, इसको सिर्फ भूख मिली है, इसे सिर्फ रात का जागना मिला है, क्योंकि रोजे के जो मकासिद है वो पूरे नहीं हुए, तकवा नहीं पैदा हुआ, गुनाहों से नफरत नहीं पैदा हुई, फकीरों से मुआसात, फकीरों की हमदर्दी नहीं पैदा हुई, लोगों को गुनाहों से रोकने का जज्बा नहीं पैदा हुआ, ख्वाहिशात को काबू में करने का जज्बा नहीं पैदा हुआ, सब्र करने का जज्बा नहीं पैदा हुआ। अगर ये तमाम मानी, तमाम मफाहिम, तमाम मकासिद अगर रोजे से नहीं हासिल हुए, तो गोया कि ये रूटीन हो गई, शक्लियात हो गई, ये इबादत नहीं हुई। तो ये हमें कोशिश करना चाहिए कि हम इबादत को उसकी रूह के साथ करें, उसके मकासिद के साथ करें, नेक नियति के साथ करें, अल्लाह के लिए खालिस करके करें, नबी के तरीके पर करें।
इसी पर अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।